हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक बार में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए टारगेट का जो हमारे पास ये होम थिएटर आया है और इसका आप मॉडल नंबर भी देख सकते हैं। कुछ इस तरह का दोस्तों इसमें मॉडल नंबर है और मैं आपको एक बार इसे चालू करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख लीजिए ब्लूटूथ चालू हो चुका है, जो कि हमने दोस्तों अलग से यहाँ पर ऑक्स के लिए लगा रखा है। और आप देख सकते हैं होम थिएटर के लिए इसमें सिर्फ एक वॉल्यूम दे रखी है और कुछ नहीं है, ऑक्स से ये चलता है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा जो वॉल्यूम है इसकी टोटल हमारे दोस्तों 6 यानी कि 60 है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने जो ऑक्स की लीड लगा रखी है पहले से ही। क्योंकि मैं अभी दुकान पे अकेला हूँ, इस वजह से दोस्तों एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ रखा है और थोड़ा वीडियो को कट इस वजह से कर रखा है अकेले के वजह से। ठीक है, तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह की इसमें प्रॉब्लम है। ठीक है दोस्तों, तो आपने इसमें प्रॉब्लम देख ली होगी। तो दोस्तों इसमें जो अगर ये वाली प्रॉब्लम आती है तो इसके लिए हमें दोस्तों क्या करना होता है, अब इसमें देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम इसे खोलते हैं पीछे से, जो इसका बैक साइड रहती है इसे खोल के आपको दिखाते हैं फाइनली। ठीक है, जितने भी इसमें पेच होंगे उसे जल्दी जल्दी से खोल लेते हैं, जिससे कि दोस्तों आपको टाइम वेस्ट ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ऑक्सीलेट हटा दी है और हटाने के बाद दोस्तों हम इसे मशीन से यहाँ पर सारे पेज को खोल लेंगे। ठीक है, आसान तरीके से खोलना है, वरना आपके पास पेचकस हो तो पेचकस से खोल सकते हैं, अगर मशीन है मशीन से भी आप यहाँ पर खोल सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह का अंदर से इसमें बोर्ड है, जो कि दोस्तों इसमें 20-30 भी लगी हुई है और 20-50 भी लगी होगी। और यहाँ पर दोस्तों ट्रांजिस्टर भी लगे हुए हैं। ये ट्रांजिस्टर किस वजह से लगा रखे हैं दोस्तों, इसमें यहाँ पर ट्रांजिस्टर जो लगाए रहते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो 2 पेयर लगा रखे हैं। ये दोस्तों हमारे बेस के लिए लगा रखे हैं, क्योंकि बेस इसमें दोस्तों अच्छी बजनी चाहिए, इस वजह से दोस्तों यहाँ पर ट्रांजिस्टर के साथ इसमें बेस का भी कनेक्शन कर रखा है। ठीक है, ये बेस के लिए यहाँ पर लगा रखे हैं। तो अब मैंने दोस्तों मल्टीमीटर रख लिया है, अगर आपके पास दोस्तों दूसरे वाला मल्टीमीटर है तो उससे चेक कीजिए, वरना दोस्तों मैं फिलहाल आपको इसी से बता देता हूँ कि कैसे कैसे चेक करना है। ठीक है, अगर ये वाला है तो आपको दोस्तों इस पर लगाना होगा डायोड मोड पे और यहाँ पर चेक करना है। ये जो तीनों पिन होती है, यानी कि 2 इसमें ट्रांजिस्टर है और ट्रांजिस्टर की जो 3 पिन होती है, यानी कि बेस, कलेक्टर, एमीटर। तो बेस, कलेक्टर टू एमीटर आपको चेक करना है। यहाँ पर आप देख लीजिए बेस में मैंने यहाँ पर लगाया 558, फिर तीसरे वाले पिन पे 590। यानी कि दोस्तों बेस, कलेक्टर टू एमीटर यहाँ पर जो ओम्स आ रहे हैं, यानी कि डायोड में जो दिखा रहा है वो दोस्तों बिल्कुल सही दिखा रहा है। ठीक है, इतना ही दोस्तों आपके पास येलो वाला मल्टीमीटर होगा उतना ही इसमें दिखाएगा। 1-2% यहाँ कम हो सकता है, इतना ज़्यादा नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर जैसे 90 दिखा रहा है तो 89 हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं। ठीक है दोस्तों, तो आपने देख लिया होगा दोनों ट्रांजिस्टर बिल्कुल ठीक है। अभी मैं दोबारा से चेक करा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल दोनों ट्रांजिस्टर ठीक है। अब जो छोटे वाले ट्रांजिस्टर होते हैं वो भी हमें चेक करना है। यहाँ पर 20-30 IC लगी हुई है और इससे आगे दोस्तों छोटे वाले ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, इन्हें भी चेक कर लेते हैं। ये दोस्तों हमारे आपने देखे होंगे। ठीक है, जो पी वाला यानी कि पॉजिटिव रेड वाले पे रख के आ रहा है, यानी कि PNP। ठीक है, NPN भी होते हैं और PNP भी। तो उनका कैसे पता लगता है दोस्तों, मैंने उसकी वीडियो बना रखी है, आप चाहे हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। फिलहाल मैं दोस्तों आपको भी इसमें भी बता देता हूँ। ठीक है, अगर आपको चेक करने नहीं आते तो यहाँ पर आप देख लीजिए इस पे भी आ रही है, यानी कि जो छोटे वाले ट्रांजिस्टर है वे भी ठीक है, जो बड़े वाले ट्रांजिस्टर है वे भी हमारे बिल्कुल फाइनली ठीक है। अब दोस्तों दिक्कत किस चीज़ में है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा बोर्ड गल भी रहा है और इसमें दोस्तों एक पहले कैपेसिटर नहीं लगा हुआ था, वो भी मैंने इसमें लगा दिया। तो फिलहाल दोस्तों देख लीजिए, जो मैं बोर्ड की ट्रैकिंग दिखा रहा हूँ आपको भी ऐसी चेक करना है, अगर ये वाला इसी मॉडल का आता है। तो यहाँ पर दोस्तों रेजिस्टेंस लगी हुई है, तो रेजिस्टेंस दोस्तों हमें चेक करनी होती है, क्योंकि जो हमारे दोस्तों ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं तो उसके साथ दोस्तों रेजिस्टेंस जरूर मिलेगी। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी रेजिस्टेंस कौन से वाली है। तो सबसे पहले दोस्तों हमें सोल्डिंग करनी होती है। अगर दोस्तों आपकी सब चीज़ ठीक है तो आप जो छोटे वाले ट्रांजिस्टर है और बड़े वाले ट्रांजिस्टर है उनकी आप सोल्डिंग कीजिए, क्योंकि कभी कभी ऐसा हो जाता है डी सोल्डिंग होने की वजह से, तो दोस्तों ये प्रॉब्लम बन जाती है। तो फिलहाल जैसे मैंने आपको दिखाया ऐसे आप यहाँ पर ठीक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, जितने भी ट्रांजिस्टर है और छोटे वाले यहाँ पर रजिस्टेंस भी लगी हुई है, उन्हें बिल्कुल अच्छी तरह से सोल्डिंग कर देनी है, और कैपेसिटर की भी, क्योंकि कभी कभी ऐसा हो जाता है जो हमारा पिन होता है लूज होने की वजह से दोस्तों ये दिक्कत करता है, यानी कि बेस भी फाड़ता है और यहाँ पर आवाज़ भी, यानी कि आउटपुट स्पीकर होते हैं उनकी भी आवाज़ दोस्तों बहुत कम आती है, यानी कि फटी फटी आवाज़ आती है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों हमने सोल्डिंग कर दिया अच्छी तरीके से, और जो ये रेजिस्टेंस है मैं आप देख लीजिए रेजिस्टेंस को मैं यहाँ से हटा लेता हूँ।
और फिलहाल दोस्तों दूसरे वाली भी मैंने यहाँ से रेजिस्टेंस हटा ली है। ठीक है, आप देख सकते हो दोस्तों रेजिस्टेंस यहाँ पर बाहर आ चुकी है। तो किसी में दोस्तों वाइट वाली मिलेगी, मैंने भी पहले बता रखा है, ये तो वाइट मिल सकती है या ग्रीन मिल सकती है, 5 वाट में आपको देखने को मिलती है। तो आप देख लीजिए इसमें जो है 5 वाट की रेजिस्टेंस है। यहाँ पर इसे चेक कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कि दोस्तों आपको इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो फिलहाल दोस्तों मैं मल्टीमीटर से आपको चेक करा देता हूँ, जो कि दोस्तों मैंने पहले भी आपको बता रखा है कि रेजिस्टेंस कैसे चेक करनी है। अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ वीडियो में, क्योंकि कोई भी नया मैकेनिक भी हो सकता है दोस्तों, हमारी वीडियो देख के सीख सकते हैं। तो फिलहाल आप देख लीजिए यहाँ पर हमने 6 ओम्स में यहाँ पर दिखा रहा है, तो यानी कि जो रेजिस्टेंस है वो हमारे दोस्तों ठीक है। फिलहाल आप देख लीजिए 5 पे दिखा रहा है, जो इसमें 5 वाट की है वो 5 की दिखा रहा है। ठीक है, तो फिलहाल दोस्तों जो नंबर है वो दिखा रहा है, यानी कि रेजिस्टेंस हमारी ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों जो ऐसा फॉल्ट आता है, चाहे आपका एम्पलीफायर ले लीजिए, चाहे आपका होम थिएटर ले लीजिए, जिसमें रेजिस्टेंस होगी 100% दोस्तों ऐसा फॉल्ट या तो आपका प्रिंट फट रहा होगा, या आपका जो ट्रांजिस्टर की लैग हट रही होगी, या आपका तीसरा जो पॉइंट हो सकता है वो दोस्तों रेजिस्टेंस का हो सकता है। तो तीसरा पॉइंट दोस्तों अभी हमें जो दिखाया है, अभी ये जो रेजिस्टेंस है इसमें दिखाया है। तो अभी मैं फ़िलहाल आपको इसे लगा के दिखा देता हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया भी था। एम्पलीफायर में भी मिल सकता है, और इसे उल्टी सीधी किधर से भी लगा सकते हैं। तो ऐसे दोस्तों हम एम्पलीफायर में लगाते हैं, और ऐसे दोस्तों अगर हमारा ये आता है होम थिएटर, मैंने पहली बार देखा है इसमें रेजिस्टेंस लगी हुई है। तो फिलहाल दोस्तों हम फॉल्ट को अलग अलग तरीके से आपको दिखाने की कोशिश करते हैं, और आप सीख भी सकते हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है, वीडियो देख के। तो फिलहाल दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पर हमने रेजिस्टेंस जो है लगा दी है, और लगाने के बाद दोस्तों अब मैं फाइनली इसे टेस्टिंग कराने वाला हूँ कि यहाँ पर दोस्तों अभी फॉल्ट क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, अगर नहीं हुआ है तो आगे की ट्रैकिंग करेंगे, और फिलहाल आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। तो यानी कि इसी में ही हो जाता है वैसे ज़्यादातर। अगर ये वाली दिक्कत आती है तो सबसे ज़्यादा हमने वैसे आपके सामने दिखाई दी है, सबसे ज़्यादा आने वाली दिक्कत जो थी। तो फिलहाल आप देख लीजिए अभी नहीं चला है। वो क्यों नहीं चला है दोस्तों, अभी मैंने यहाँ पर जिग लगाना मैं भूल गया हूँ। अभी फ़िलहाल मैं अभी आपको फाइनली यहाँ से बोर्ड अभी बंद है, और मैंने यहाँ पर दोस्तों मेन लीड यहाँ पर ले ली है, जिससे कि दोस्तों करंट से हमें दोस्तों यहाँ पर ना लगे, इस वजह से दोस्तों मैंने मेन लीड ली है। फिलहाल दोस्तों मैं अभी आपको सीरीज बोर्ड में चला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों लाइट अभी भी नहीं आई है, यानी कि अभी दोस्तों जिग नहीं लगी है, तो इस वजह से यहाँ पर लाइट नहीं आई है। तो फिलहाल दोस्तों मैं अभी जिग लगा लेता हूँ। जो भी दोस्तों हमने जिग हटाई थी, इनमें ऑक्स की इनपुट होती है, और यहाँ पर दोस्तों इनमें कार्ड की भी 5 वोल्टेज रहती है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेफ़्ट राइट भी हमारी लग चुकी है, और जो हमारे दोस्तों पैनल के लिए है वो भी जिग यहाँ पर हमने लगा दी है। तो फिलहाल दोस्तों हमारी सारी जिगें लग चुकी है, और मैंने यहाँ पर चला भी दिया है। तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर लाइट आ चुकी है। ठीक है, अभी मैं वॉल्यूम आपके सामने इसे फुल करता हूँ, और आपको फाइनली दिखाने की कोशिश करता हूँ, यानी कि इसे टेस्टिंग करा के। ठीक है दोस्तों, आप देख लीजिए जो मैंने ऑक्स की ली थी लीड, वो अभी मैं फाइनली आपको लगा के इसे चेक कराता हूँ, और फाइनली दोस्तों मैं आपको एनसीएस सॉन्ग बजा के भी इसमें दिखाता हूँ। जो पहले इसमें फॉल्ट था वो अभी आप देख लीजिए और सुनिएगा इसमें कि हमारा दोस्तों फॉल्ट क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने तेज़ आवाज़ की, और ऑक्स की लीड जो है हम यहाँ पर लगा लेते हैं अभी, और आपको फाइनली दिखाते हैं। तो दोस्तों आपने फॉल्ट इसमें देख लिया होगा पहले कैसे था, और अभी आप देख लीजिए हमारी बिल्कुल क्लियर ही आवाज़ आ चुकी है। ठीक है, अब रुक के नहीं आ रही है, जो पहले रुकी आवाज़ आ रही थी वो अब नहीं आ रही है बिल्कुल भी। आप देख लीजिए बिल्कुल सही चल रहा है। तो अगर दोस्तों आप नए नए फॉल्ट के ऊपर वीडियो चाहिए होती है, तो आप दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आई होप गाइस आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।